क्या तुमने कभी नोटिस किया है कि जैसे ही भूख लगती है हमारा पेट गुर गुर की आवाज करने लगता है? आखिर ये आवाज आती कहाँ से है? देखो, हमारे पेट और इंटेस्टाइन्स के अंदर मसल्स लगातार कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होते रहते हैं। इन्हीं मूवमेंट्स की हेल्प से खाना और लिक्विड बॉडी में आगे बढ़ता है। इस प्रोसेस को पेरिस्टाल्सिस कहते हैं। ये मूवमेंट 24 घंटे चलता रहता है, चाहे हम खाना खाएं या नहीं। जब पेट में खाना होता है तो ये आवाज उस खाने की वजह से दब जाती है और हमें सुनाई नहीं देती। लेकिन जब पेट खाली होता है तब अंदर सिर्फ हवा और थोड़ा लिक्विड रह जाता है। फिर इंटेस्टाइन्स और स्टमक जो मूवमेंट्स करते हैं उनकी आवाज हमें गुरगुर के फॉर्म में सुनाई देती है और इसी से पता चलता है कि भूख लग चुकी है।